कभी सोचा है अचानक से हिचकी क्यों आती है और हम सोते वक्त सपने क्यों देखते हैं? अगर नहीं तो चलो मैं बताता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं सपनों की। वैसे तो हम सब जानते हैं कि हमारा ब्रेन हर वक्त एक्टिव रहता है और जब हम सो रहे होते हैं तब वो इमोशन, यादों और स्ट्रेस को मिक्स करके एक मूवी बना डालता है जिसे हम सपनों का नाम दे देते हैं। नंबर 2, आपको शायद पता हो कि आइस पानी में फ्लोट करता है क्योंकि वो पानी से कम डेंस होता है, लेकिन दोनों है तो पानी ही, तो आइस तैरता क्यों है? देखो, जब पानी बर्फ बनता है तो उसके मॉलिक्यूल्स दूर दूर चले जाते हैं और वो हल्का हो जाता है, जिसकी वजह से वो पानी में तैरने लग जाता है। नंबर 3, क्या आपको कभी बिना वजह हिचकी आई है? ऐसा तब होता है जब हम जल्दी जल्दी खाते हैं या पेट में थोड़ा बहुत स्ट्रेस होता है, तब अंदर एक मसल डायफ्राम होता है जो झटका देती है और हिचकी की आवाज आती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।